हो गया बेटू? क्यों गुस्सा गुस्सा हो जा रहा है? क्यों चिड़चिड़ कर रहा है तुम? क्या हुआ है बेटू को? तुम तो मम्मा का सोना बेटू है ना, मम्मा का राजा बेटू है। कौन है राज दुलारा को? क्या हुआ भाई? और कैसे बैठा है मेरा बेटू? की हो गया? मन ठीक नहीं लग रहा है? गुच्छू गुच्छू है? चिड़चिड़ लग रहा है? घूमू जाएगा? कहाँ जाएगा घूमो? कहाँ ले चलेगी मम्मा घूमो? छत पे ले जाएगी? मिट्टू छत जाएगा? छत पे खेलू खेलू करेगा? क्या हो गया मेरा राजा बेटा को? मेरा सोना बेटा है, मेरा मिट्टू है, मेरा प्यारा बाबू है, मेरा राज दुलारा है, मेरा मिट्टू है, मेरा चूनू मिट्टू है, मेरा पुत्तू बिट्टू है। बोले चुप्पू।